गेयर्स प्रॉपर्ली डल नहीं। So what is up guys, this is me Yashang with a new video and आज हमारे साथ है सिद्धार्थ वर्मा जो कि बच्चे नहीं है तो सबको पता है। इतना मुंह लटका के क्यों बैठा तो सुबह सुबह पता। चलो तो इस बार तूने तो नहीं किया ऊपर लोग। मैं बोलूँगा नहीं कुछ भी, कुछ नहीं बोलूँगा मैं। तो आज निकलते हैं हम फिर से। आज मैं जा रहा हूँ सर्विस कराने बाइक की, क्योंकि भाई इस बार थोड़ी जल्दी करा रहा हूँ क्योंकि भाई मुझे गियर में थोड़े डिफेक्ट लग रहे थे क्योंकि प्रॉपर्ली डल नहीं रहे पर गियर्स मेरे। सो निकलते हैं। तो यार बैठ जा, इसमें पेट्रोल भी नहीं है तो मैंने पेट्रोल बिल्कुल कम रखा हुआ अभी इसमें। एंड भाई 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 अभी हम जा रहे सर्विस करवाने पर। हमने पहले कुछ खाना है, नान खा रहे हैं। अभी टाइम हो रहा है 10-12। यार सुबह का कुछ ब्रेकफास्ट ऐसा है और सिद्धार्थ मजा आएगा बहुत ज़्यादा। खा के मिलते थोड़ी देर में। बड़ा टेस्टी सा लग रहा देखने में। तो यार पेट्रोल भी डला लिया है, ज़्यादा नहीं डलाया, मैंने 100 रुपये का डलाया क्योंकि सर्विस कराने जा रहा हूँ। तो भैया सर्विस जाते हैं तो पेट्रोल कम ही रखता हूँ मैं एंड आते हुए डलाता हूँ फिर पेट्रोल कितने का डलाना है। एंड चलो। ओ भाई भीड़ देख रहे हो, भीड़ देख रहे हो तुम, भीड़ देख रहे हो। आज मिल जाएगी बारी, ये है सारी लाइन अप। सो लिटरली गाइस इतनी ज़्यादा व्हीकल्स और इससे डबल अंदर खड़े हुए हैं जो सर्विस हो रही है। तो मुझे नहीं लगता आज मेरी बाइक सर्विस होगी। सो मैं सोच रहा हूँ कल सुबह ही आता हूँ। सो निकला हुआ है ठीक है। एंड मतलब वेट नहीं होता है मेरे से ज़रा भी, और 4-5 बजे तक तो खाक नहीं होगा मेरे से। 5 बजे शोरूम बंद हो जाएगा तो कल सुबह आएंगे। तो आए तो थोड़ा बहुत नाम लिखवा लें यहाँ पे। भाई यही बता रहा हूँ मैं, गेयर्स की प्रॉब्लम भाई। इसमें गेयर्स प्रॉपर्ली डल नहीं रहे हैं यार, मतलब काफ़ी टाइट हो चुके हैं इसके गेयर्स यार, काफ़ी ज़्यादा टाइट हो गए हुए हैं। तो आई डोंट नो गेयर्स की प्रॉब्लम है कि उनको लूज टाइट करना पड़ेगा। मुझे गेयर्स के बारे में ज़्यादा नॉलेज भी नहीं है क्या होता है। सो अगर टेपिंग वगैरह करवाते हैं। ओ भाई किस्मत देख रहा है सिद्धार्थ अपनी। लिटरली यार लिटरली आज हम किसका चेहरा देख के उठे ये बता दे तू। The next day. So what is up guys, this is me Yashang with another new video. This is second day. आज फिर से निकल रहे हैं हम सर्विस ही कराने। और पिछले काल मैंने ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं किया था क्योंकि कुछ भी नहीं था, मैं घर आ गया था उसको छोड़ के। इस तक को टर्न लेना है क्योंकि सिद्धार्थ के पास जाना हमने। सर्विस के लिए लेट भी हो गया, उन्होंने मुझे बोला था 9:30 में आना और यहाँ पे 11 बजने वाले हैं। मैं कभी लेट ना हो, हर एक चीज़ के लिए वो कभी हो सकता है। सिद्धार्थ को पिक कर लिया है एंड इसकी एक्टिंग स्टार्ट हो गई है वीडियो ऑन होते ही। मजेदार मजा आ गया मेरे को तो। चलो एज वेल आई एम लर्निंग, पर ऐसे काम करने नहीं चाहिए पर फिर भी चलो। आज कुछ भी नहीं है, जरा भी भीड़ नहीं है आज तो मैं चुपचाप ही अंदर ले जाऊंगा। जगह अंदर अभी वॉशिंग के लिए लग गई है मेरी बाइक का। तो यार गाइस वॉशिंग हो रही है, प्रॉपर्ली पूरी वॉशिंग होती है इधर पहले। पूरा भी शैम्पू वगैरह हो रहा है, इसको अच्छी तरह वॉश हो जाएगी ये। अब मेरी बाइक की बारी भी आ गई है एंड अब यहाँ लगेगी ये उस वाले स्टैंड में लगेगी। मेरी अपनी सर्विस होगी स्टार्ट। इंजन ऑयल है, देखना कौन सा कलर का, ब्लैक हो गया बिल्कुल। इंजन ऑयल चल रहा, कलर देख सकते हो आप, प्योर येलोइश है। तो यार गाइस फाइनली सर्विस हो चुकी है इसकी एंड बिल्कुल ही नई जैसी लग रही। पॉलिश करके दिया हमने सब धो के एंड यार काफ़ी अच्छा हो गया अब। एंड सर्विस के बाद मेरे को अपनी बाइक बड़ी अच्छी लगने लगती है। एंड गियर इसलिए टाइट हो गए थे क्योंकि ये क्लच जो भी था वो बहुत ही ज़्यादा खुला, मतलब ढीला हो गया था। मतलब ढीला करवाया था मैंने, सोचा ढीला करवाते हैं, बट उसके डिफेक्ट्स भी आए जो कि गियर टाइट हो गए थे। तो यार के साथ आगे चलते हैं। किस तरफ जाना है यार? हम जाएंगे अब पेट्रोल डलाने। ओ भाई जो पावर आई है ना इसमें नेक्स्ट लेवल यार। और गाइस आई एम थिंकिंग कि अभी ब्लॉग भी एंड करना चाहिए क्योंकि मैं भी घर चल गया हूँ। मैंने जिम जाना, उसके बाद मेरा कुछ भी नहीं है। मीन्स जाऊँगा कहीं में तो मैं ब्लॉग बना दूंगा उसका अलग से। आज का ब्लॉग भी काफ़ी लंबा हो गया होगा क्योंकि 2 दिन का मैंने मिक्सअप किया है। अगले ब्लॉग में मिलते हैं। तो या गाइस बाय बाय एंड हमेशा हेलमेट डाल के रखना गाइस। बाइक को भी ऑफ करते भाई, इतना तेल नहीं अपने पास। सो या गाइस हेलमेट डालो एंड बाय बाय। घर तो पहुंच गए भाई। मंकीज देख रहे हो तुम, यहाँ बैठे रहते पूरे दिन ये
यहाँ पे इनकी जगह है वो देखो भाई कितना खतरनाक लग रहा है वो पेड़ के सामने। एंड वो मतलब पूरा मंकीज का एरिया ये इंडिया। मैं भी अपने घर पहुँच गया हूँ, सो या भाई अगेन बाय।